हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम आरती निगम है। मैं आपके लिए एक शायरी लेकर आई हूँ जो मयंक कदम जी द्वारा लिखी गई है और ये नारी पर हो रहे अत्याचार और हो रहे बलात्कार पर लिखी गई है। आप एक बार ज़रूर सुनिएगा। खुलती नहीं खिड़कियाँ कि नया समाचार आ जाता है। हर मोहल्ले में गूंजती दीवारों पर मौन का प्रसार आ जाता है। जिस्म की प्यास का ये व्यापार छोड़ चलें, आओ बेटियाँ हम ये संसार छोड़ चलें। जहाँ फांसी का फंदा भी डरता हो, नारी के तन को मनुष्य जोड़ता हो। जहाँ बिकाऊ धड़कनों में सांसें रहती हो, लूटने से अच्छा अपना किरदार छोड़ चलें। आओ बेटियाँ हम ये संसार छोड़ चलें। देखते देखते जहाँ न्याय रोता हो, जहाँ दानव आनंद से सोता हो, बेटी की चीख पुकार सब छोड़, जहाँ दुष्कर्मी हंसे सरकारें भी हंसती हो। अब कुछ कहने से ये सरकार छोड़ चलें, आओ बेटियां हम ये संसार छोड़ चलें। टटोल खुद को इन बेबसी आवाज़ों से, तोड़ बंधन इन गद्दारों के दरवाज़ों से, दे जवाब लक्ष्मीबाई या काली के अवतारों से। रोती है कलम मयंक की इन पापी के अत्याचारों से। छोड़ दामन खुशी से हाहाकार छोड़ चलें, आओ बेटियां हम ये संसार छोड़ चलें। Thank you everyone.